हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करते हैं घर में सब ठीक होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों, ये आपका दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल एग्जामिनेशन 2022 का जो एग्ज़ाम आपका हुआ था, उसमें टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग इन्होंने दिया है, जो कि 25 मार्क्स मैक्सिमम एग्ज़ाम जो होगा ये 25 मार्क्स तक का है। तो इन्होंने ये जो दिया है 10 मिनट का आपका द टाइपिंग टेस्ट शैल बी ऑफ 10 मिनट्स ड्यूरेशन। 10 मिनट का इसमें टाइम है। मिनिमम क्वालिफाइंग स्पीड शैल बी 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश के लिए और 25 वर्ड पर मिनट हिंदी के लिए। कैंडिडेट विल बी प्रोवाइडेड विद ए प्रिंटेड पैसेज। कैंडिडेट को एक प्रिंटेड पैसेज प्रोवाइड कराया जाएगा जिसमें कंटेनिंग ए मिनिमम 400 वर्ड्स और 2000 स्ट्रोक्स इन इंग्लिश। इसमें दोस्तों ये जो दे रखा है आपका, ए मैक्सिमम of 25 marks has been allotted for the typing test and marking shall be done as under। यानी कि इन्होंने इंग्लिश टाइपिंग में अगर आप बिलो 30 वर्ड पर मिनट करोगे, जैसे 28 की स्पीड आई या 29 की स्पीड, तो डिस्क्वालीफाई कर दिए जाओगे आप। अगर आपके 30 वर्ड पर मिनट आया तो 10 मार्क्स आपको मिलेंगे। ये 25 नंबर का टेस्ट है दोस्तों, मैक्सिमम मार्क 25 का है। और अगर आपके 31 से 35 के बीच में आए तो आपको 12 नंबर मिलेंगे। अगर आपकी टाइपिंग की स्पीड 36 से 40 के वर्ड पर मिनट आई तो 15 मार्क्स हैं। 41 से 45 आए तो 18 मार्क्स मिलेंगे आपको। 40 से 50 आए तो 21 मार्क्स और 50 से अबव आएगी तो 25 मार्क्स आपको मिलेंगे। सेम क्राइटेरिया हिंदी का है, ये आप यहाँ देख लीजिए। ये ssc.nic.in पे अपलोड है, आज ही अपलोड हुई है ये। तो ये आप इसका ध्यान रखिए और इसको अपना ध्यान रखते हुए ही अच्छे से तैयारी कीजिए और अच्छे से अपना एग्ज़ाम दीजिए। सो जय हिंद दोस्तों। और जो इन्फॉर्मेशन आपको दी गई थी दिल्ली पुलिस के लिए, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के जो एग्ज़ाम आएंगे, अब वो एसएससी नहीं, अब दिल्ली पुलिस खुद उसे कंडक्ट कराएगी। और सबके दिमाग में एक ही क्वेश्चन है कि पहले फिजिकल होगा या आपका रिटर्न होगा। अब फिजिकल पहले हो या बाद में हो, आपको इस चीज़ से कुछ मतलब नहीं होना चाहिए। सिर्फ आपको एक चीज़ से मतलब होना चाहिए, मुझे ये वैकेंसी चाहिए ही चाहिए। आप उसका एक अच्छा टाइम टेबल इसमें हमने बना रखा है, आप उसके अकॉर्डिंग मेहनत कीजिए, आपके दोनों चीज़ें क्लियर होंगी। और इसके अलावा भी आगे जो एग्ज़ाम्स आएंगे, जैसे सीपीओ वगैरह के होते हैं, सब इंस्पेक्टर के, तो आप उसमें भी ये फिज़िकल भी और रिटर्न भी आपकी हेल्प करेगा। सो जय हिंद दोस्तों, अच्छे से मेहनत कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि दिल्ली पुलिस के लिए ही बनाएंगे। जय हिंद दोस्तों।